Good morning, students. Today's time to start revision session of poem 1, My Mother at 66. So before starting this session, I instruct everybody to open registers and pens. This is right to look at your books also. So I think it's time to start. My Mother at 66. First of all, just look at the title. My Mother at 66. So if we look at micro introduction of this poem, this poem is one of the finest examples of the human bonding, especially that of a mother and daughter. It describes the pain and fear of the poet of losing her mother due to harsh reality of life, that is death. So this poem is titled as My Mother at 66. So reason behind that is the basic theme of this particular poem is bonding, especially that of a mother and daughter. And throughout the poem, the poet is worried about her mother due to harsh reality of life, which is death. As the age of her mother is 66, her mother is 66 year old. And I think if we look at micro introduction, we are able to declare with 100% confidence that title of this poem is 100% correct. There's no doubt in that. Now let us look at a few lines about the poetess Kamala Das. So I think you must have listen the name of this very fine poetess. So let us introduce her. You should be ever ready to note down a few points about her. Kamala Das is considered to be one of the outstanding Indian poets writing in English. Although her popularity in Kerala is based chiefly on her short stories and autobiography. You're able to understand this particular point. Basically, Kamala Das belonged to Malabar, that is Kerala. So she is recognized as one of the India's very fine poets. Why? The reason behind that is her works are known for their originality, versatility, and the indigenous flavor of the soil. So you must be able to note down the meanings of these words: originality, versatility, and indigenous. If we look some of these words, we are able to highlight this particular point that her works are really genuine. As per the requirement of this particular soil, as per the requirement of India, I think you are able to understand up to this particular point. So she has published many novels and short stories in English and Malayalam under the name of Madhukuti. Some of her works in English include the novel Alphabet of Lust, 1977, a collection of short stories, Padmavati, The Harlot, and other stories, 1992. In addition to 5 books of poetry, she is a sensitive writer who captures the complex subtleties of human relationships in lyrical idiom. My Mother at 66, life example. Just look at the introduction of the poet.
there are number of sentences about this poetessia. So if we just look at the gist of the introduction of this poet, we are able to highlight one of the very fine poets. And basically, she was famous for writing short stories and autobiographies. She belonged to Kerala. I think there is no doubt in that. जो बेसिक पोइट्री का जो कॉन्टेक्स्ट है इसमें हाईलाइट किया गया है कि जितनी भी उसने पोइम्स लिखी हैं ओरिजिनल वर्क है उसके. ओरिजिनल वर्क किसको माना जाता है पोइट्री में? द वर्क विच हाईलाइट्स द जेन्युइन पॉइंट्स, जिसमें जेन्युइन पॉइंट्स होते हैं, जेन्युइन पिक होती है एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द कंट्री. आई थिंक वी आर एबल टू लुक एट this and we are able to declare this particular point here in micro introduction that Kamala Das really a genuine writer, unique writer, remarkable writer, extraordinary writer. I think there is no doubt. Let us move for the next step, that is introduction of the poem with theme. If you look at before you read, just look at this sentence in interrogative. Aging is a natural process. Have you ever thought what our elderly parents expect from us? So I think we are able to recognize this sentence in a very fine way. Aging is really a natural process. Or कभी हमने ऐसा सोचा है कि हमारे पेरेंट्स हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं? एजिंग होता है कि द पर्सन हु इज ग्रोन अप विल बिकम ओल्ड. तो एक नेचुरल प्रोसेस है. तो यहाँ ये जो बिफोर यू रीड यू शुड बी एबल टू लुक एट दिस. तो ये क्वेश्चन जरा आई थिंक यू आर एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन कि कभी तुम लोगों ने, तुम लोग मतलब 12th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए हाईलाइट किया गया है कि हमारे जो पेरेंट्स हैं, ओल्ड पेरेंट्स हैं, क्या एक्सपेक्ट करते हैं हमसे, उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं हमसे. आई थिंक वेरी इंपॉर्टेंट एंड brief reply of this query is they expect us to be obedient, loyal and sensitive and progressive. So jo parents jo hote hain they just are ever ready for selfless service. Ye expectation kya hoti hai? Their children must grow in a fine way. There must be the guideline or the I think torch of light for others. So I think you are able to understand up to this particular point. There is no doubt in that. So if we look at theme of this particular poem, theme of this poem is aging is a natural process and it will affect each one of us. Note down the theme of this poem, dear students. Aging is a natural process. It will affect each one of us. I think you are able to understand. The person who is born as a child will have to grow old one day. It's a natural process. So, next sentence of the theme is it will affect everybody. I think you are very clear up to this particular point. Now micro introduction and introduction of the poem is crystal clear. Now let us look at line by line explanation of this particular poem. Just start. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. Just look at this sentence.
driving from my parents' home. This particular sentence or a few words, you are direct pick it highlight that the poet was moving away from her parental house. ये जो ब्रिटिश फाइव वर्ड्स हैं और सिक्स वर्ड्स हैं, ये क्या हाईलाइट करते हैं कि जो पोइट थी अपने पेरेंटल घर में आई हुई थी, अपने मम्मी पापा के घर में आई हुई थी और वो अपने घर से जा रही थी. कहाँ जा रही थी? टू कोचीन. लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग यू आर एबल टू अंडरस्टैंड. कोचीन एयरपोर्ट पे वो जा रही थी. यानी यू इफ वी एबल टू क्रिएट द सिचुएशन ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉइंट शुड बी एबल टू हैंडल कि द पोएटेस वाज मूविंग अवे फ्रॉम आवर पेरेंटल होम टू कोचीन एयरपोर्ट लास्ट फ्राइडे प्रीवियस फ्राइडे. I think scene is crystal clear. I saw my mother beside me. Just look at this. She had seen her mother who was sitting beside her in a car. Besides, I have already told you. Beside hota hai by the side of. And besides with exception of. So I think you are able to understand these prepositions. तो यहाँ पॉइंट जो है हाईलाइट कर रही है कि मैंने अपनी मम्मी को देखा जो मेरे साथ बैठी हुई थी. यानी ये सीन जो है इफ वी सम अप दिस पर्टिकुलर सीन, तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप वी विल हैव टू लुक एट कि शी वाज मूविंग अवे फ्रॉम आवर पेरेंटल होम टू कोचीन एयरपोर्ट. और वन मोर पॉइंट मस्ट बी एडेड हियर, योर मदर was with her. मम्मी उनके साथ थे क्योंकि मम्मी उनको सी ऑफ करने के लिए, उनको एयरपोर्ट तक छोड़ने के लिए जा रहे थे. तो क्या ऑब्जर्व किया पोइट ने अपनी मम्मी को देख के? डोर्स ओपन, माउथ आर फेस एशन लाइक दैट. जस्ट लुक एट दिस वर्ड्स वेरी सिंसियर. डोज, इफ वी लुक एट दिस वर्ड, नोट डाउन द मीनिंग बेटा. डोज होता है जब हाफ स्लीप में होता है, ऊंग रहा होता है कोई. ओपन माउथ, मम्मी का मुंह खुला हुआ था और मम्मी जो थी ऊंग रहे थे. शी वॉज इन हाफ स्लीप, हर फेस एशन लाइक दैट ऑफ अ कॉप्स. और बड़े ध्यान से देखा कोई मम्मी का मुंह was tired, pale, exhausted, like that of a dead body. Corpse of the dead body. I think you are able to understand up to this particular point. तो पोई ने जब अपनी मम्मी का फेस ध्यान से देखा, she became irritated and tense, upset. और कि मम्मी का मुंह खुला हुआ है और वो हाफ स्लीप में है और ध्यान से फेस की तरफ देखा मम्मी के, वो तो बहुत लग रहा था कि शी वाज वेरी फ्यू इंचेस अवे फ्रॉम डेथ. शी वाज गोइंग टू डाई वेरी अर्ली. इतना टायर्ड फेस हो चुका था, इतना येलो कलर का फेस हो चुका था, इतना एग्जॉस्टेड फेस हो चुका था ड्यू टू हर एज, मे बी ऑफ age and maybe of illness also, and realized with pain. So, ekdam se bada dukh hua, recognition hui poet ko, badi dukhi hui that she was as old as she looked. Usne she reached up to that particular point.
कि वो शी इज एट द लास्ट स्टेज ऑफ हर लाइफ. शी वॉज एज ओल्ड एज शी लुक्ड. इतनी ओल्ड वो आउटलुक में लगती है रियली. शी हैड ग्रोन वेरी एंड शी वॉज अ फ्यू इंचेस अवे फ्रॉम हर डेथ. इस लेवल पे अगर दैट शी वॉज एज ओल्ड एज शी लुक्ड को देखे शी बिकेम एक्सट्रीमली अपसेट. शी मीन्स द पॉइंट. बट सून पुट दैट थॉट अवे. तो अब यार जस्ट लुक एट द एक्शन एंड रिएक्शन ऑफ पॉइंट हियर. कमला दास हियर बट शी हैड जस्ट पुट दैट थॉट अवे इमीडिएटली. जब वो एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच चुकी थी अपने टेंशन के, वो उस टाइम उसका मन कर रहा था कि छोड़ दे सब कुछ, कहीं ना जाए, एयरपोर्ट पे भी ना जाए, सिर्फ मम्मी की सेवा करे, मम्मी के पास ही रहे. फिर कुछ असाइनमेंट्स भी होते हैं जो आई थिंक जनरेशन होती है, यूथ होता है, उनकी असाइनमेंट्स भी होते हैं. और अगर वो छोड़ के बैठ जाते हैं पेरेंट्स और अपसेट हो जाते हैं. तो यहाँ पे उसने सोचा कि नहीं, जो मेरा असाइनमेंट है वो तो मुझे करना है. इसलिए वो जो नेगेटिव थॉट था उसको अपने से थोड़ा सा अवे करने की कोशिश किया उसने. कैसे? जस्ट लुक एट हाउ. तो उसने क्या किया, लुक्ड आउट एट यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग. क्योंकि पहले मम्मी की तरफ देख रही थी, मम्मी गाड़ी में थी उनके साथ, बहुत ज्यादा टेंस हो रही थी, तो अपनी टेंशन को दूर करने के लिए बाहर देखा. यानी जो जिस कार में वो जा रहे थे उसकी विंडो में से उन्होंने बाहर देखा. कमला दास ने उन्होंने क्या देखा, शी लुक्ड आउट एट यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग. शी हैड ऑब्जर्व्ड द स्टेट ऑफ यंग ट्रीज. तो एक साइंटिफिक फिनोमिना है बेटा, इफ वी आर इन मूविंग व्हीकल इट सीम दैट ट्रीज आर जस्ट स्प्रिंटिंग. एक साइंटिफिक फिनोमिना है बेटा, अगर हम गाड़ी में जा रहे होते हैं और गाड़ी मूवमेंट में होती है, गाड़ी चल रही होती है, ऐसा लगता है कि ट्रीज भाग रहे होते हैं. तो यहाँ पे स्प्रिंटिंग का मतलब नोट कर लीजिए, टू रन वेरी फास्टली. तो ये तेजी से ट्रीज ऐसा लग रहा था कि भाग रहे हैं. तो क्या सिंबलाइज कर रहा है ये पॉइंट? इट सिंबलाइजेस यंग एज. आई थिंक यू आर एबल टू लुक एट सिंबलिज्म हियर. Imagery here, I've told you in a crystal clear way कि imagery होती क्या है. जिन words को पढ़ने के बाद, read करने के बाद एक pic बन जाती है हमारे mind में, that is called imagery. And the merry children spilling out of their homes, merry, merry, is happy, delighted. Children यानी बच्चे. Spilling, if we look at the real meaning of spilling, means to flow over the edge of a corner. Yani agar iska meaning dekha jaye, spill ka matlab kya hota hai, note it down dear students, to flow over the edge of a corner. So I think you are able to understand. To yahan spilling word moving ke liye use kiya gaya hai ki the children were happy, children were moving out of their homes. ये metaphor है बेटा. We are able to look at the literal device. But after the airport security check, and look at the next step of this particular poem, next episode of this poem, I think she along with her mother had reached एयरपोर्ट. कहीं पे भी हमें जाना होता है तो सिक्योरिटी चेक होता है, यू शुड बी एबल टू लुक एट द थिंग. तो वो उस स्पॉट पे व्हाइल बट आफ्टर द एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक, जब उसका एयरपोर्ट पे जाके सिक्योरिटी चेक हुआ, स्टैंडिंग अ फ्यू यार्ड्स, जस्ट लुक एट दिस पर्टिकुलर, शी वाज जस्ट देयर अ फ्यू यार्ड्स, मतलब शी वाज
लिटिल बिट फार अवे फ्रॉम हर मदर, जहां पे वो खड़ी थी और जो मम्मी वहां खड़े थे कुछ डिस्टेंस था उसमें। आई लुक्ड अगेन एट हर लॉन पियर, यानी बीच में उसने अपना जो मूड था उसको ठीक किया था। अपने मूड को किस कैसे ठीक किया था, यानी शी हैड सीन आउट ऑफ द विंडो ऑफ द कार। क्या देखा था, यंग ट्रीज वर स्प्रेडिंग ड्यू टू साइंटिफिक फिनोमेना, इट सीम टू हा दैट यंग ट्रीज वर रनिंग वेरी फास्टली। नेक्स्ट एबल टू ऑब्जर्व वेरी फाइन पॉइंट, जिससे कि उसको थोड़ा रिलैक्सेशन मिला था उसकी टेंशन को। हैप्पी चिल्ड्रन वर मूविंग आउट ऑफ देयर होम्स, दे वर एंथुसियास्टिक टू प्ले। तो अब अगला जो एपिसोड आपको हाईलाइट किया गया है, सिक्योरिटी चेक। सिक्योरिटी चेक, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर टर्म, कि ये जब एयरपोर्ट पे हम कहीं जाने लगते हैं तो चेकिंग होती है, और चेकिंग के बाद ही हम अपनी सीट तक जा सकते हैं। हम जो भी जहाँ पे भी हमें रिजर्व सीट होती है, वी आर एबल टू मूव अप टू दैट पर्टिकुलर पॉइंट आफ्टर सिक्योरिटी चेक। मम्मी जो थी थोड़ी दूरी पे खड़े थे बैठ के, मम्मी की तरफ देखा उन्होंने, एंड शी हैड लुक्ड एट हर वन पेयर। वन मींस एग्जॉस्टेड, पेयर येलो एज अ लेट विंटर्स मून। देखा कि मम्मी का मुंह इतना ज्यादा एग्जॉस्ट हो चुका था, इतना ज्यादा पेल हो चुका था, इतना ज्यादा टायर्ड लग रहा था। And for that she has just used simile. Simile क्या होता है, जब दो totally different चीजों को compare and contrast किया जाता है as और like लगा के। देखिए as लगा हुआ है यहाँ पे, a late winter's moon, यानी आपने you must have observed moon during late winter means while winter season is going to be ended. जब विंटर सीजन खत्म होने वाला होता है, पर्टिकुलरली बिगनिंग ऑफ फेब्रुअरी और एंड ऑफ जनवरी, तो वी आर एबल टू लुक एट द स्टेट ऑफ मून एट दैट पर्टिकुलर मोमेंट। उस सीजन में अब मून को ऑब्जर्व करना फेडेड ड्यू टू फॉग एंड नंबर ऑफ फैक्टर्स। तो यहाँ ये सिमिली मम्मी की जो क्रिटिकल कंडीशन थी उसको हाईलाइट करने के लिए पोएट ने यूज किया है। यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर सिमिली, मदर्स फेस इज कंपेयर्ड एंड कॉन्ट्रास्टेड विद अ लेट विंटर्स मून। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू क्यों ली गई है ये कंपैरिजन के लिए, ये सिमिली क्यों हाईलाइट किया गया है। द कंडीशन ऑफ मून बिकम्स very negative during late winter season. It is always seen in faded aura. So in the same aura, due to old age, the face was faded, become, I think, tired, exhausted. फिर देखा उसने मम्मी की तरफ, you are able to look at the thing, मम्मी के face की तरफ, फिर point उनके मन में आ गया कि oh, things were going to be very negative. Very early, she was able to recognize the fact and felt that old, familiar ache. वही दर्द, दर्द कौन सा familiar ache का meaning पहले बेटे इसको समझो यहाँ पे। Since her childhood, she had been in doubt. What was her doubt? The life of her mother would be over very early. इसका basic reason यहाँ highlight नहीं किया गया, हो सकता है कि मम्मी बचपन से बीमार रहती हो, जब से वो छोटी थी, यानी उसको बचपन से ये tension थी। She used to feel tense to look at that particular point. That क्या थी tension उसको, you should be able to look at. क्या डर था उसको, familiar एक मतलब पुरानी दर्द। पुरानी दर्द क्या थी कि she can lose her mother at any moment.
कभी भी मेरी मम्मी की लाइफ खत्म हो सकती है, वो टेंशन थी उसको बचपन से ही। फिर तुम्हारा वही पेनफुल सिचुएशन जो थी, वही सिचुएशन नेगेटिव क्रिटिकल स्टेट में उसकी जो फीलिंग्स थी दोबारा हो चुकी। शी बिकेम एक्सट्रीमली अपसेट एट दिस पर्टिकुलर मोमेंट। माय चाइल्डहुड फियर, आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड, बचपन से ही उसको डर था कि एट एनी मोमेंट शी कुड किसी भी टाइम उसकी मम्मी की लाइफ खत्म हो सकती है। मैंने ऑलरेडी बता दिया था रीजन, पता नहीं क्या था रीजन। पर्टिकुलरली ये ऐसे होता है कि जब मदर शुरू से बीमार रहता है तो बच्चे की जो इमोशंस हैं, उसकी फीलिंग्स हैं, और जो उनके कन्वर्ट हो जाती है, और एक फोबिया सा क्रिएट हो जाता है कि हाँ वेरी अर्ली गोइंग टू डाई। तो ये उसको बचपन से डर था। अब यहाँ सिक्योरिटी चेक हो चुका है और सेपरेशन होने वाली है मम्मी की और उनकी, यानी कि मम्मी को अपने घर जाना है उसके बाद, और उसको अपना कोचीन जाना है। मे बी शी इज गोइंग फॉर जॉब, मे बी शी इज गोइंग फॉर एनी इम्पोर्टेंट असाइनमेंट, क्योंकि जो यूथ है, यंग स्टूडेंट्स हैं, या वट एवर प्रोफेशनल, दे विल हैव टू गो। कई बार उनको अपने पेरेंट्स को, ओल्ड पेरेंट्स को छोड़ना पड़ता है, और वो बहुत ज्यादा अपसेट होते हैं कि जिस टाइम पे हमें अपने पेरेंट्स की हेल्प करनी चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए, हमें बाहर जाना पड़ रहा है। I think you are able to understand at this particular point in a very sincere way. There is no doubt in that. तो अब देखिए, अब critical state में थी, अब मन नहीं कर रहा था उनका जाने का। वो अपना आइडिया जो था क्विट करने की सोच रही थी कि नहीं, मैं मम्मी के पास ही रहूं और उनकी सेवा करूं। लेकिन बेटा, अगर वो ये स्टेप ले लेती कि अपनी मम्मी को कह देती कि मम्मी मैं नहीं जाती, मैं आपके पास ही रहूंगी, तो मम्मी ने अगर कुछ जीना था ना, वो उतना भी जीना पाते। क्योंकि ऑलरेडी मैंने कहा ना कि एवरी पेरेंट वॉन्ट्स चिल्ड्रन टू बी प्रोग्रेसिव, वो नहीं चाहते कि एक जगह बैठ जाए लाफ नीचे। तो यहाँ उसका मन बिल्कुल खराब हो चुका है। तो ये आप देखते हैं कैसे हैंडल करती है उस सिचुएशन को। इतनी टेंशन में कोई और होता रोने लग जाता, मम्मी को भी तंग करता और खुद भी। अब देखिए, जस्ट लुक एट द करेक्टर ट्रेट ऑफ द पोइट। क्या कमला दास के करेक्टर ट्रेट को आप रीड कीजिए, और वी आर एबल टू लुक एट वेरी फाइन पॉइंट हियर, वेरी फाइन लाइफ स्किल। क्या बट ऑल आई सेड वाज सी यू सून अम्मा, एंड आई डिड वाज स्माइल स्माइल एंड स्माइल। Just look at these words, very fine words. तो क्या किया था उसने? टेंशन में थी, मन नहीं कर रहा था कि मैं मम्मी को छोड़ के जाऊं। तो जज कर लिया था उसने कि मेरी मम्मी की डेथ बहुत जल्दी होने वाली है, कि वो मम्मी उनकी क्रिटिकल स्टेट में थी। पर जाना भी जरूरी था, मैंने ऑलरेडी कह दिया ना कि अगर वो ना जाती तो मम्मी ने अगर कुछ दिन जीना भी था वो जी ना पाते, क्योंकि उनको लगता कि मेरी वजह से बच्चे की प्रोग्रेस रुक गई। आई थिंक यू आर एबल टू लुक एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट। तो क्या बोला कमला दास ने, इरिटेशन मतलब जो अपसेट थी, सैड मूड में शो नहीं किया उसने कि मैं, मेरा मूड खराब है। शी हैड नॉट हाईलाइटेड, सिर्फ उसने अपनी मम्मी का इंथ्यूजियाज्म बढ़ाने के लिए, उनको उनको हौसला देने के लिए, उनको कंसोल करने के लिए उन्होंने ये वाले वर्ड्स बोले, सी यू सून अम्मा, सी यू सून, होता कि मम्मी फिर मिलेंगे। आई थिंक यू आर एबल टू लुक एट दिस फ्रेज, सी सी मी सी यू सी हिम, मिलना, कहते मम्मी फिर मिलेंगे बहुत जल्दी। जबकि इस पॉइंट पे शी वॉज 100% श्योर that she could never ever be able to get the chance to meet her mother again due to her critical condition. Mother was very near to death, very near. A few inches away from death hota hai, very near. To yahan usne apne mummy ko upset nahi karna chahti thi, isliye usne kya bola, just look at this particular point, ki mummy badi jaldi milenge. All I did was smile and smile and smile.
यहाँ पे रोने को दिल कर रहा था वर्ल्ड का, लेकिन इन ऑर्डर टू अपग्रेड कॉन्फिडेंस ऑफ आर मदर, शी हैड स्पोकन दिस पर्टिकुलर वर्ड्स कि मम्मी जी बड़ी जल्दी मिलेंगे. स्माइलिंग स्माइलिंग एंड स्माइलिंग, रेपिटेशन ऑफ स्माइल स्माइल स्माइल, जस्ट लुक एट, आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ दिस पर्टिकुलर पोइम, ईच एंड एवरी थिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर पोइम. तो अब कुछ आई थिंक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस यहाँ के, जो आई थिंक इट इज आवर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डिस्कस बिकॉज इट इज अ रिविजन सेशन. बट राइमिंग स्कीम, नो नॉट एट ऑल, दिस पोइम इज विदाउट एनी राइमिंग स्कीम, इट्स इन फ्री वर्स, FREE, फ्री, VERSE, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस. इस पोइम में कोई भी राइमिंग स्कीम नहीं है बेटा. अब एक और पॉइंट आपने नोट किया है या नहीं, आई वॉन्टेड टू हाईलाइट द बिगनिंग, बट आई कंसिडर इट माई मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू क्रिएट अ सस्पेंस फॉर दिस पर्टिकुलर पॉइंट, ताकि उसको एंड में ही एक्सप्लेन किया जाए. देखिए, आपने नोटिस किया है कि पूरी पोइम एक सिंगल सेंटेंस में है, में पंचुएशंस है, पंचुएशन यानी कॉमास है, सेमी कॉलन्स है, यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट. लेकिन है ये सिंगल सेंटेंस में क्यों बेटा? इसका बेसिक रीजन ये है, दिस पोइम इज इन अ सिंगल सेंटेंस टू हाईलाइट अ सिंगल थ्रेड ऑफ थॉट, टू हाईलाइट सिंगल फीलिंग, टू हाईलाइट सिंगल व्यू पॉइंट with observations of the real world around. I think, and the way these are connected to the main idea, यानी इन सारी lines का जो basic gist ये है कि ये जो poem है बेटा, single sentence में poem है, free verse में poem है, without any rhyming scheme, क्योंकि यहाँ पे poet highlight करना चाह रही है, single idea को highlight कर रही है, जो कि reality में है जो idea. And I think you are able to understand these particular words. आप बोलोगे कि मैम कहीं तो आप पोइटेस कह रहे हो, कहीं पोइट कह रहे हो, एक्चुअली ये पोइटेस है. लेकिन आज अगर कॉन्टेम्प्रेरी पोइट्री के हिसाब से देखें तो हम पोइटेस वर्ड यूज नहीं करते. वी हैव टू हाईलाइट वर्ड पोइट, और लेकिन अगर हम उसको आप प्रोनाउन यूज करते हैं तो हम उसको हर यूज करेंगे. हीज नहीं, वी आर एबल टू रिकॉग्नाइज दैट फीमेल पोइट इज देयर, मेल पोइट होता है, वी हैव टू रिकॉग्नाइज हिज. आई थिंक यू आर वेरी क्लियर अप टू दिस पर्टिकुलर पॉइंट, इज नो डाउट. नाउ जस्ट लुक एट द लिटरेरी डिवाइसेस ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉइंट. इट्स द राइट टाइम टू हाईलाइट लिटरेरी डिवाइसेस ऑफ दिस पॉइंट. आई थिंक यू आर एबल टू रिकॉग्नाइज द डेफिनेशन ऑफ लिटरेरी डिवाइसेस. First of all, I have already explained that the poet has used simile. Simile कहाँ use की गई है? You will have to look at. I think it is used twice. इस poem में simile को दो बार use किया गया है. एक तो last देखिए, as a late winter's moon. तो यहाँ मैंने कहा ना कि सिमिली जो होती है, लिटरेरी डिवाइस पोएटिक डिवाइस होती है, जब दो अलग अलग चीजों को कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट किया जाता है एज और लाइक को लगा के. अब देखिए, मम्मी का फेस जो था, पोइट की जो मम्मी का फेस था, एग्जॉस्टेड था, टायर्ड था, तो वो लेट विंटर मून के साथ कंपेयर किया गया. तो क्यों? अब देखिए, दोनों अलग अलग है, कहां मम्मी का फेस, कहां लेट विंटर मून, पर उसकी क्वालिटी को हाईलाइट करने के लिए कि जैसे फेडेड स्टेट में लेट विंटर मून होता है, उसी फेडेड स्टेट में पोइट की मम्मी का जो फेस था, उसकी हालत थी. आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द फर्स्ट सिमिली ऑफ दिस पर्टिकुलर पोइम. लेट अस मूव फॉर द सेकेंड सिमिली ऑफ दिस पर्टिकुलर पोइम. नाउ यू विल हैव टू लुक एट
just look at the line. Her face ashen like that of a corpse. Like ke saath joda hua, as ke saath nahi. So you will have to look at this is also simile. देखिए कॉप्स डेड बॉडी होता है इसका मीनिंग और हर फेस यानी मदर्स फेस एशियन पेल एंड इल टायर्ड एग्जॉस्टेड तो वो कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट किया गया डेड बॉडी के साथ. देखिए दो अलग अलग चीजें लाइक और एस के साथ जब कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट की जाती हैं वी आर एबल टू डिक्लेयर दिस पर्टिकुलर पॉइंट विद 100% कॉन्फिडेंस दैट Similarly, literary device is followed. I think there is no doubt in that. Next, चलिए personification. यहाँ पे एक literary device इधर देखिए. Just look at this. Trees sprinting. Personification. Then you are able to recognize the term concept personification. जब किसी भी non-living को living की qualities के साथ compare and contrast किया जाता. Then we are able to highlight that we are looking at personification. जब non-living को living समझा जाता है उसके actions को देख के. Tree is sprinting. Sprinting, I've already told you to run very fastly. Trees never sprint. लेकिन ये personification literary device use किया गया है highlight करने के लिए scientific phenomena जो था उसने गाड़ी की window में से क्या देखा था. लग रहा था कि ट्रीज भाग रहे हैं. दैट इज पर्सोनिफिकेशन. आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड द पोएटिक डिवाइस पर्सोनिफिकेशन. कहीं पे भी हो यू विल बी एबल टू सर्च आउट. एंड नेक्स्ट इज रेपिटेशन. जस्ट लुक एट द लास्ट पॉइंट ऑफ द पॉइंट. ये क्या है रेपिटेशन. क्यों ये पोइट्स जो होते हैं क्यों यूज करते हैं इस पोएटिक डिवाइस को. इन ऑर्डर टू गिव स्ट्रेस टू पर्टिकुलर पॉइंट. किसी पॉइंट को इलेबोरेट करने के लिए किसी पॉइंट को स्ट्रेस देने के लिए किसी पॉइंट को आई थिंक हाईलाइट करने के लिए ये लिटरेरी डिवाइस यूज होती है जो रेपिटेशन होती है. अब यहाँ पे देखिए स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल. तो यहाँ इस स्माइल वर्ड को आई थिंक हाईलाइट करने के लिए प्रॉपर वे से रेपिटेशन जो लिटरेरी डिवाइस का यूज किया गया. क्यों? क्योंकि बड़ी क्रिटिकल कंडीशन थी उस टाइम पे. जो पोइट का दिल कर रहा था कि वो ना जाए कहीं स्माइल का तो क्वेश्चन ही नहीं उठता था. आई थिंक यू आर एबल टू अंडरस्टैंड अप टू दिस पर्टिकुलर पॉइंट. यू आर क्रिस्टल क्लियर अबाउट दिस पर्टिकुलर रेपिटेशन पोइटिक डिवाइस. एंड इफ वी लुक एट द मेटाफोर स्पिलिंग वर्ड. मैंने आपको बोला था ना कि बेटा स्पिलिंग किस लिए यूज होता है. स्पिलिंग होता है जैसे कोई चीज बाहर गिर रही होती है कॉर्नर से. यानी आप मिल्क अगर बॉयल कर रहे हो मिल्क अगर बाहर आ रहा है ओवर बॉयल होके. स्पिलिंग वर्ड बेसिकली आई एम टोल्ड यू फ्लो ओवर द एज ऑफ अ कॉर्नर. तो यहाँ मेटाफोर यूज किया गया है. तो मेटाफोर क्या होता है. दो अलग अलग चीजों को कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट किया जाता है लाइक और एज के बिना. वी आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर पॉइंट. लिटरेरी डिवाइसेस मेटाफोर. आई थिंक वी आर वेरी क्लियर सो फार एज दिस पर्टिकुलर टॉपिक इज कंसर्न. देयर इज नो डाउट नो क्वेरी. स्टिल इन केस ऑफ एनी डाउट एनी क्वेरी आई विल बी अवेलेबल. I think this is all for today. Thank you. Thanks a lot.